वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका लाइव क्लिनिक पे। मैं हूं आपका अपना डीआरएक्स सोनू फार्मासिस्ट। इस वीडियो में बात करेंगे हम जब आपको खांसी हो जाती है और आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो आप डॉक्टर आपको कौन सी सिरप और कौन सी टैबलेट देते हैं जिससे कि आपकी खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 1 पे बात करेंगे हम खांसी कितने प्रकार की होती है। नंबर 2 पे बात करेंगे खांसी पहचानना सीखो। नंबर 3 पे बात करेंगे किस कारण से खांसी होती है, क्या कारण होता है खांसी होने का। नंबर 4 पे बात करेंगे हम कंपोजिशन की। नंबर 5 पे बात करेंगे ब्रांड नेम्स की। नंबर 6 पे बात करेंगे यूजेस की। और नंबर 7 पे बात करेंगे साइड इफेक्ट की। और सबसे लास्ट में जानेंगे नंबर 8 पे डोज की, कि आप कितनी मात्रा में ले सकते हो। नंबर 1 पे बात करेंगे खांसी कितने प्रकार की होती है। खांसी 2 प्रकार की होती है। नंबर 1 वेट कफ, नंबर 2 ड्राई कफ। वेट कफ गीली खांसी कहते हैं और ड्राई कफ सूखी खांसी कहती है। मेडिकल लाइन में इन्हें प्रोडक्टिव कफ और नॉन प्रोडक्टिव कफ कहते हैं। प्रोडक्टिव कफ गीली खांसी कहते हैं और नॉन प्रोडक्टिव कफ सूखी खांसी कहते हैं। नंबर 2 पे बात करेंगे हम खांसी पहचानना सीखो। खांसी के साथ में आपको म्यूकस मतलब बलगम आ रहा है तो आपको ये वेट कफ खांसी है। और खांसी के साथ में आपको बलगम नहीं आ रहा तो वे ड्राई कफ खांसी है, जिसको हिंदी भाषा में हम सूखी खांसी कहते हैं। नंबर 3 पे बात करेंगे हम खांसी होने क्या कारण होते हैं, मतलब सूखी खांसी किस कारण से होती है और गीली खांसी किस कारण से होती है। पहले जानते हैं हम सूखी खांसी किस कारण से होती है। जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण या वायरल इन्फेक्शन जैसे कोविड-19 के कारण या एलर्जी के कारण, जैसे किसी प्रकार की एलर्जी हो गई हो तो जब भी सूखी खांसी हो सकती है। या थ्रोट इरिटेशन के कारण जब आपके गले में जलन होती है तो इसके कारण भी सूखी खांसी हो सकती है। या ड्राइनेस इन ट्रेकिया जब आपकी श्वास नली में सूखापन हो जाता है तो उसके कारण भी सूखी खांसी होती है। या डस्ट या पोल्यूशन के कारण भी आपको सूखी खांसी हो सकती है। अब बात करते हैं वेट कफ होने क्या कारण होता है, किस कारण से गीली खांसी हो सकती है। कोल्ड और फ्लू जुकाम और बुखार के कारण भी गीली खांसी हो सकती है। वायरल इन्फेक्शन जैसे कोविड-19 के कारण भी आपको गीली खांसी हो सकती है। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी आपको COPD क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज के कारण भी आपको गीली खांसी हो सकती है। और ब्रोंटाइटिस के कारण भी आपको गीली खांसी हो सकती है। ब्रोंटाइटिस एक फेफड़ों में एक प्रकार की डिसीज है जिसके कारण आपको खांसी हो सकती है। नंबर 4 पर बात करते हैं कंपोजिशन के बारे में, कि ड्राई कप सिरप में कौन सा कंपोजिशन पाया जाता है और वेट कप सिरप में कौन सा कंपोजिशन पाया जाता है। तो बात करते हैं सबसे पहले ड्राई कप सिरप में कौन सा कंपोजिशन पाया जाता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड प्लस में क्लोरफिनारोमाइन प्लस में फिनाइलएल्फिडिन हाइड्रोक्लोराइड कंपोजिशन पाया जाता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन एंटी ट्यूसू क्लास की मेडिसिन है जिसका उपयोग खांसी को ठीक करने में किया जाता है। क्लोरफिनारामाइन एंटी एलर्जी क्लास की मेडिसिन है, जैसे नाक बहना या आंखों से पानी आने जैसी समस्याओं को दूर करता है। फिनाइलएल्फिडिन नेजल डिकंजेस्टेंट क्लास की मेडिसिन है, जब हमारा नाक बंद हो जाता है, हम सांस लेने में दिक्कत आती है तो उसे खोलने का काम करता है। अब बात करते हैं वेट कप सिरप में कौन सा कंपोजिशन पाया जाता है, किस कंपोजिशन से वेट कप सिरप बनाया जाता है। गुआफेंसन अमोनियम क्लोराइड एक्सपेक्टोरेंट क्लास की मेडिसिन है, जब हमारी सांस की नली में म्यूकस मतलब बलगम जम जाता है तो उसको निकालने में काम करता है। लिवोसोल्बुटामोल और सोल्बुटामोल और टर्बोटालाइन तीनों ब्रोंचोडाइलेटर क्लास की मेडिसिन है, लंग्स और सांस लेने की नली को खोल कर रखता है जिससे ही कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। एम्बरोक्सोल ब्रोमोहेक्सेम और सोडियम सिट्रेट माइकोलाइटिक क्लास की मेडिसिन है, जब हमारे लंग्स में कफ जम जाता है तो उसको बाहर निकालने का काम करता है। नंबर 5 पे बात करते हैं ब्रांड नेम्स की। आप मार्केट में किस ब्रांड नेम्स के खरीद सकते हो। पहले बात करेंगे हम ड्राई कफ सिरप को आप किस ब्रांड नेम से खरीद सकते हो, और दूसरी बात करेंगे हम वेट कफ सिरप को कौन से ब्रांड नेम से खरीद सकते हो। बात करें ड्राई कफ सिरप की, अस्ताकाइन DX होगा, एम्बोरोलाइट D होगा, एस्कोरिल D+ होगा और चेरिकोप सिरप। बात करते हैं वेट कप सिरप के ब्रांड नेम्स की, आप मार्केट में किस नाम से खरीद सकते हो। अस्ताकाइंड LS होगा, रैक्सकोप LS होगा, एस्कोरिल LS होगा। और 5 पर बात करते हैं यूजेस की, कि आप ड्राई कप सिरप और वेट कप सिरप कौन कौन सी बीमारी में ले सकते हैं। तो बात करते हैं ड्राई कप सिरप के यूजेस की। ड्राई कप सिरप सूखी खांसी में यूज किया जाता है, उससे अलग भी जैसे नाक बहना या नाक बंद हो जाना या आंखों से पानी आने जैसी समस्या को ठीक करता है। अब बात करते हैं वेट कप सिरप यूजेस की। इसका उपयोग गीली खांसी को ठीक करने में किया जाता है, इससे अलग भी अगर आपको सांस लेने में दिक्कत आ रही है तो उसको ठीक करने में किया जाता है। नंबर 7 पे बात करते हैं साइड इफेक्ट की, कि ड्राई कप सिरप पीने से कौन से साइड इफेक्ट होते हैं और वेट कप सिरप पीने से कौन से साइड इफेक्ट होते हैं। हालांकि इन
सिरप को पीने से कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते, फिर भी अगर इनमें से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। बात करते हैं ड्राई कफ सिरप के साइड इफ़ेक्ट की। ड्राई माउथ होना, मुंह सूखा रहना, वोमिटिंग होना, नोजिया होना, कंस्टिपेशन होना या डायरिया होना, स्लीपिंग, वीकनेस, हेडेक, स्टोमक पेन। ड्राई कफ सिरप पीने से कौन से साइड इफ़ेक्ट होते हैं? हालांकि इन सिरप को पीने से कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते, फिर भी अगर इनमें से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। ड्राई माउथ होना, मुंह सूखा रहना, वोमिटिंग होना, नोजिया होना, कंस्टिपेशन होना या डायरिया होना, इंक्रीज हार्ट रेट, वीकनेस, हेडेक, स्टोमक पेन।